गाइस हरिओम। गाइस अगर आप लोगों को लगता है कि आप लोगों की सर्दी खांसी नहीं जा रही है, बार बार जुकाम होता है और वो जल्दी से जाता नहीं है, तो एक प्राणायाम कर लीजिए, सिर्फ बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा, बहुत ज़्यादा फर्क रहेगा। बार बार एलर्जी होती है या बार बार सर्दी जुकाम हो रहा है या इस वक्त हो रहा है और ख़त्म नहीं हो रहा है, बस सिर्फ एक प्राणायाम। कैसे करेंगे? लेफ्ट नॉस्ट्रिल को बंद करेंगे, राइट नॉस्ट्रिल से ब्रीद इन करेंगे। ओके, लेफ्ट को हमने बंद किया, लॉक किया, फ्यू सेकेंड्स तक अंदर होल्ड किया, देन लेफ्ट से आउट किया, वापस लेफ्ट को बंद किया, राइट से आउट किया। इसमें हमने क्या किया, जो हमारा राइट पोर्शन सूर्य को रिप्रेजेंट करता है, यानी कि ये हमारा सन को रिप्रेजेंट करता है, यानी गर्मी देता है। तो हमने अपने लेफ्ट जो मून साइड है हमारा, हमने मून को बंद किया और सन को हमने एक्टिवेट किया, यानी हमने अपनी बॉडी के अंदर गर्मी को एक्टिवेट किया, गर्मी की। और इससे हमारा हुआ क्या, राइट पोर्शन पूरा एक्टिवेट हुआ, यानी कि गर्मी आई हमारी बॉडी के अंदर। इससे आपका जुकाम बहुत जल्दी जाएगा, बहुत जल्दी खत्म होगा। सिर्फ जब भी आपको जुकाम हो तब ये कर लीजिए, या एलर्जी होने लगे तब ये कर लीजिए। एक चीज़ और, अगर आपको बार बार एलर्जी होती है, अस्थमा है, आपके गले के अंदर खराश है, खांसी है, किसी भी तरह से किसी भी डॉक्टर से आपकी ये चीज़ ठीक नहीं हो रही है, सिर्फ एक मैजिक पाउडर ये है, मैंने इसको नाम ही मैजिक हल्दी दिया है। हल्दी पाउडर है ये, इसके अंदर बेसिकली आम्बी हल्दी है, सिनेमन है, अर्जुन छाल है और 2 तरह की जड़ी बूटियाँ और हैं। मेरा अपना बनाया हुआ है, घर का बनाया हुआ है, प्योर। मैं घर के मसाले सामने पिसवा के बनाती हूँ चीज़ें, और ये बहुत इफेक्टिव। अब तक हज़ारों लोग इससे बहुत अच्छा लाभ ले चुके हैं, तो बहुत अच्छी चीज़ है। आपको कभी भी, मेरे मदर इन लॉ 85 ईयर्स ओल्ड हैं, उनका अस्थमा 40 साल पुराना अस्थमा भी इससे कंट्रोल रहता है। तो आप इसको मंगाने के लिए मेरा नंबर नोट कर लीजिए, 8383078277 8383078277। ओके, आप मुझे एड्रेस देंगे, मैं आपको इसको भिजवा दूंगी। एंड ये प्राणायाम कर लीजिए और हल्दी ले लीजिए, बस सब कुछ ठीक हो जाएगा। बाय बाय, मिलती हूँ आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।